दोस्तों, ये नुस्खा ऐसे लोगों के लिए है, ऐसे भाई बहनों के लिए है जिनको जो है बलगम आता रहता है, गले में रेशा गिरता रहता है, नज़ला रहता है। तो इसमें जो है बैगन का जो है इस्तेमाल बहुत ही फायदेमंद होता है। आपने बैगन ले लेना है और उसका भरता बना देना है। इसका अक्सर और बेशतर बैगन का इस्तेमाल करना है। बैंगन जो होता है वो बलगम का दुश्मन होता है, लेकिन आपने इसमें आलू नहीं डालना है, सिर्फ और सिर्फ बैंगन का भरता जो है बनाकर वो खाना है। इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी जो है आप देखेंगे कि इससे आपको फ़ायदा मिलना शुरू हो जाएगा। आपको अच्छा लगे, आपको फ़ायदा पहुँचे तो आगे भी इसको जो है शेयर करें ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सकें। हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी घरेलू नुस्खे के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।